जुमा से पहले ये वीडियो हर किसी को शेयर कर देना। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो जुमा के दिन अपनी माँ या अपनी बाप या दोनों की कब्र पर पाबंदी से हाजिरी देगा, उसके मरने के बाद फरिश्ते उसकी कब्र पर ज़ियारत के लिए आया करेंगे। इसलिए मरने वालों को भूला मत करो, मरने वालों को याद रखा करो और हर वक्त उनके लिए दुआ किया करो। माँ बाप के लिए तो खास दुआ करो। मेरे आका फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने नमाज पढ़ी और माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ नहीं की, उसकी नमाज जमीन और आसमान का दी जाती है, उसकी नमाज अधूरी और नामुकम्मल रहती है। इसलिए अपने माँ बाप के लिए दुआ किया करो। नमाज